أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون. گفتگو ہماری جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کس پر تھی؟ اصحاب سبت پر. پروردگار فرما رہا ہے کہ وَاسْأَلْهُمْ عَنِ الْقَرِيَةِ الَّتِي كَانَتْ حَاضِرَةَ الْبَحْرِ، کہ اے رسول آپ ان معاصر یہودیوں سے سوال کیجئے، کس کے بارے میں؟ اس قریے کے بارے میں، ان افراد، ان بنی اسرائیل کے بارے میں جو دریائے احمر کے کنارے آباد تھے اور جن کا معاش اس چیز پر تھا کہ وہ دریاؤں سے مچھلیاں نکالتے تھے اور ظاہر اسے کھاتے بھی تھے اور فروخت بھی کرتے تھے. اس یعدونا فی السبت، انہوں نے ہفتے والے دن پروردگار کے حکم کی معصیت کی، پروردگار کے حکم کو جھٹلایا، تعدی کی، تجاوز کیا، اس حکم میں خدا سے آگے بڑھ گئے. کیسے آگے بڑھ گئے؟ جیسا کہ بیان کیا پچھلے درس میں، ایک درود پڑھیے محمد وال محمد پر، صلی اللہ محمد وال. اصحاب سبت یعنی وہ اصحاب، وہ افراد جن کا تعلق ہفتے کے دن سے ہے، جنہوں نے ہفتے کے دن خدا کے حکم کی نافرمانی کی. ان لوگوں نے، یہ آباد تھے دریا احمر کے کنارے. یہ دریا ہے، دریا احمر، جسے آپ ریڈ سی بھی کہتے ہیں، اس کے کنارے آباد تھے. اب انہوں نے پروردگار کے حکم کی خلاف ورزی کیسے کی؟ مختلف روایتیں. ایک روایت وہی تھی جو پچھلے ہفتے، جو پچھلے درس میں جس پر گفتگو ہوئی. پہلی روایت یہ تھی کہ ان لوگوں نے اس دریا سے چھوٹی چھوٹی نہریں نکال کر ایک حوض بنائے ہوئے تھے اپنے، اور دریا سے مچھلیاں جب ان کے حوض میں آ جاتی اور ہفتے کے دن کے ختم ہونے سے پہلے واپس جانا چاہتی تو یہاں پر انہوں نے ایک باڑ لگا دیا، مچھلیوں کو جانے نہیں دیتے، اور اتوار کے دن ان مچھلیوں کو، مچھلیوں کا شکار کرتے، اتوار کے دن ان مچھلیوں کا شکار کرتے. دوسری روایت ہمارے پاس یہ ہے کہ نہ وہ ڈائریکٹ مستقیماً دریا احمر میں جال بچھاتے تھے اور اس جال کو نکالتے نہیں تھے. جال ڈال دیا مچھلیوں پر لیکن جال کو نکالتے نہیں تھے. کب نکالتے تھے؟ اتوار کے دن نکالتے تھے. اور تیسری روایت یہ ہے کہ وہ صراحت سے، صراحت کے ساتھ جاتے تھے اور ہفتے کے دن شکار کرتے تھے، ہفتے کے دن شکار کرتے تھے. تو بالآخر یہ کون سی روایت صحیح ہے؟ مفسرین یہ کہتے ہیں کہ تینوں روایت صحیح ہے، تینوں روایت صحیح ہے. تینوں روایت کیسے صحیح ہو سکتی ہے؟ بالآخر کس طریقے سے شکار کرتے تھے؟ کہتے ہیں شروع میں، دیکھیں انسان جب خدا کی معصیت کرتا ہے تو آہستہ آہستہ اس کی نگاہ میں گناہ چھوٹا ہوتا رہتا ہے، گناہ کی حرمت کم ہوتے رہتی ہے. پہلے انہوں نے اسی انداز میں کہ چھوٹی چھوٹی نہریں نکال کر حوض بنائے اور حوض سے شکار کرتے تھے، پھر انہوں نے کہا نہیں، ان میں جرات آ گئی، گناہ کیا، استغفار نہیں کیا، توبہ نہیں کیا، جرات آ گئی. اس کے بعد ایک وقت ایسا آیا کہ بالکل دھلڑے سے، بالکل اپنے پورے صراحت کے ساتھ کہتے تھے کہ ہم ہفتے ہی کے دن شکار کریں گے. یہ وقت آ گیا ان پر، اس یعدونا فی السبت، کہ ہفتے کے دن انہوں نے پروردگار کے حکم سے تجاوز کیا. اس کے بعد جو آیت کا حصہ ہے یہ ہمارے لیے بہت زیادہ عبرت ہے، اس میں بہت زیادہ ایک پروردگار کی سنت کو بیان کیا گیا اس آیت میں. اس تاتیہم حیتانہم یوم سبتہم شرعا، حیتان کہتے ہیں مچھلی کو، اور شرعا جمع ہے شارے کی، شارے یعنی واضح راستہ، جیسے آپ کہتے ہیں کربلا آپ گئے ہیں، مختلف
शहरों में आप देखें शाहरे उल हुसैन, शाहरे कहते हैं बड़ी और वाजे जो रोड है, सड़क है, वाजे रोड है, उसको कहते हैं शाहरे। क्यों? क्योंकि बिल्कुल वाजे हैं वो। शरीयत भी इसी से निकला है। शरीयत बिल्कुल एक वाजे रास्ता है जो इंसान को खुदा तक पहुंचाता है। तो शाहरे का मतलब है एक वाजे और आश्कार चीज। जो शरीयत पर अमल करते हैं वो एक वाजे और आश्कार रास्ते पर चल रहे हैं। जो शरीयत से दूर हैं वो हकीकत में वाजहात से दूर हैं। उनका रास्ता मुजमल है, उनका रास्ता मुबहम है, उनके रास्ते का नहीं मालूम वो कहाँ जा रहे हैं, किस जगह जा रहे हैं, मंजिल क्या है, सफ़र क्या है, कहाँ पहुँचेंगे, कहाँ निकलेंगे, उनका नहीं मालूम। लेकिन जो शरीयत पर गामजन है वो वाजे तरीक और सीधे रास्ते पर जा रहा है, उसका हदफ भी मालूम है, उसका रास्ता भी मालूम है। जो शरीयत से हट गया उसका ना हदफ मालूम है ना रास्ता मालूम है। तो यहां पर देखें यही लफ्ज इस्तेमाल किया, शुर्रा। शुर्रा यानी आश्कार। आप देखें ये दरिया है, हफ्ते के दिन शिकार ममनू था, हफ्ते के दिन शिकार ममनू था, इजाजत नहीं थी शिकार की। इस हफ्ते के दिन दरियाओं में मछलियां बहुत ज्यादा नजर आती थी, हत्ता मछलियों के सर उन्हें अपनी आंखों से नजर आ रहे होते थे, जगह जगह वो देखते थे, अपनी आंखों से देखते थे, हर जगह मछलियां नजर आ रही। और जैसे ही हफ्ते का दिन खत्म होता इतवार का दिन शुरू हो जाता, इतवार के दिन इजाजत थी उन्हें मछली पकड़ने की, इतवार के दिन इजाजत थी, इतवार के दिन कोई मछली नजर नहीं आती थी, उन्हें मेहनत करनी पड़ती थी, उन्हें जुस्तजू करनी पड़ती थी, उन्हें कोशिश करनी पड़ती थी, जाल बिछाने पड़ते थे, तहमुल करना पड़ता था, वक्त देना पड़ता था, इंतजार करना पड़ता था, सब्र करना पड़ता था, फिर जाकर कुछ मछलियां मिलती उन्हें। लेकिन हफ्ते के दिन परवरदिगार ने उनका इम्तिहान कैसे लिया कि हफ्ते के दिन मछलियां उनको उनके आंखों के सामने नजर आ रही, मछलियों के सर नजर आ रहे हैं। और परवरदिगार इस तरीके से इम्तिहान लेता है। आप देखें आयत में है इस्तातीहिम हीतानुहुम यौम सबतिहिम शुर्रा, कि जैसे ही हफ्ते का दिन आता उन्हें मछलियां नजर आ रही, ये हमारे सामने मछलियां, इस तरीके से कि इंसान हाथ से चाहे तो पकड़ ले मछली को, इतनी वाजे उनको मछलियां नजर आ रही। वह यौम ला यस्बितूना ला तातीहिम, लेकिन जैसे ही हफ्ते का दिन खत्म होता अब मछलियां नजर नहीं आ रही, अब दरियाओं की तह में चली गई है, अब उसे पकड़ो, अब उसका शिकार करो, अब मेहनत करो, अब काम करो, अब कोशिश करो, शायद कामयाब हो जाओ, शायद ना हो, लेकिन हफ्ते के दिन कोई कोशिश नहीं करनी, हफ्ते के दिन तो मछलियां सामने नजर आ रही। ये इम्तिहान है आगा साहब खुदा का। खुदा इस तरीके से इम्तिहान लेता है। उनका पेशा जुड़ा हुआ था मछली से, तो उनका इस तरीके से इम्तिहान लिया कि जिस चीज में जाज़बियत थी, अट्रैक्शन थी उनके लिए, उस चीज से उनका इम्तिहान लिया। आज मेरा इम्तिहान भी इसी चीज से, मेरी जाज़बियत मछली में नहीं है, मैं माहीगीर नहीं हूं, मैं मछली पकड़ने वाला नहीं हूं, मुझसे मेरी फील्ड के मुताबिक इम्तिहान होगा कि मैं कहां पर अट्रैक्शन अट्रैक्ट करता हूं, मेरी जाज़बियत कहां है। मिसाल के तौर पर मेरा इम्तिहान होगा शोहरत से, कि वो शोहरत का रास्ता जो ममनू है लेकिन फॉलोअर्स बहुत है उस रास्ते में, लोग बहुत पसंद करते उस रास्ते का, लेकिन परवरदिगार ने मना किया इस तरीके से मशहूर मत हो। और जो तरीका है दूसरा तरीका, हलाल तरीका, उससे इंसान के इतने जल्दी फॉलोअर्स नहीं बढ़ते जी, इतने जल्दी आप लोग जो कहते हैं लाइक्स और कमेंट्स नहीं आते। ये मेरा इम्तिहान है। अब एक शख्स है, फर्ज करें वो यूनिवर्सिटी में पढ़ता है, स्कूल कॉलेज में पढ़ता है, तो अब उसका इम्तिहान ये कि वो नामहरम कॉलेज में जाते हैं, नामहरम खातून है, नामहरम उसकी क्लासमेट्स हैं, ऑफिस में जाते हैं नामहरम खातून है, उसका उससे इम्तिहान होगा। एक शख्स का पैसा है, वहां जॉब मिल रही है जहां जॉब करना हराम है, जहां जायज नहीं, सूद की नौकरी है, लेकिन जॉब बहुत अच्छी है, लाखों में पैसे मिल रहे हैं, और जहां जॉब करना हलाल है वहां पैसे कम मिल रहे हैं, इसका इससे इम्तिहान है। अब हर शख्स का इम्तिहान उसके हिसाब से है कि जहां ममनूयत है। आप देखें कि जब हफ्ते का दिन था, जिस दिन शिकार करना ममनू था उस दिन मछलियां उन्हें नजर आती थी, और जिस दिन शिकार करना जायज था
उस दिन उन्हें मेहनत करनी पड़ती। यही सेम फार्मूला मेरे लिए भी है, आप सबके लिए भी है। अपनी अपनी फील्ड में, आपकी जो फील्ड है उसके हिसाब से, मेरी जो फील्ड है उसके हिसाब से, कि जहां परवरदिगार ने जो काम मना किया है उसमें मुझे ज्यादा फायदा नजर आएगा, अपनी आंखों से फायदा नजर आएगा, जगह जगह फायदा नजर आएगा। रिश्वत लेनी है, पैसे नजर आ रहे हैं, 50 लाख रुपए नजर आ रहे हैं, लेकिन मना है, इस रास्ते को छोड़ दो। और जो जायज रास्ता है उसमें फर्ज करें किसी की सैलरी है 2 लाख रुपए, रिश्वत 50 लाख की है और अपनी सैलरी 2 लाख है, लेकिन इस रास्ते पर नहीं जाना, ये खुदा ने ममनू फरमाया। ये एक इम्तिहान का तरीका है कि जो शख्स जिस जगह अट्रैक्ट होता है, जिस जगह उसकी जाज़बियत होती है, उस जगह से उसका इम्तिहान होता है। इस्तातीहिम हीतानुहुम यौम सब्तिम शुर्रा, जैसे ही हफ्ते का दिन आता मछलियां आश्कार हो जाती, जाहिर हो जाती, उनके सर पानी के ऊपर तैरते हुए नजर आते। ऐसे के इंसान का दिल ललचाए कि देखो इतनी मछलियां मैं जल्दी शिकार करूं, लेकिन परवरदिगार ने मना किया, खबरदार आज के दिन ममनू है शिकार। और वैयाउमल्लायसबितून लाताअतीहिम, जैसे ही हफ्ते का दिन खत्म हो जाता मछलियां पानी के अंदर चले जाती, अब नजर नहीं आ रही, अब सख्त है लेकिन अब जायज है। जायज काम और हलाल काम जाहिर में सख्त है लेकिन इंसान खुदा के हुक्म के तहत चलता है, उसकी हुक्म की खिलाफ वर्जी नहीं करता। लेकिन ममनूयत में जाहिर में फायदा नजर आता है लेकिन परवरदिगार के हुक्म की खिलाफ वर्जी हो जाती है, अजाब का मुस्तहिक ठहरता है वो। परवरदिगार फरमाता है इस आयत के आखिर में, कज़ालिका नबलूहुम बिमा कानू यफसुकून, इसी तरह हम इम्तिहान लेते हैं, इसी तरह हम इम्तिहान लेते हैं उस चीज की, उस चीज के बदले जो उन्होंने फिस्क व फुजूर किया। देखिए परवरदिगार जो इम्तिहान लेता है वो इस वजह से इम्तिहान नहीं लेता कि कश्फ मजहूलात हो जाए। जैसे एक टीचर है, एक टीचर को नहीं मालूम कि कौन सा तालिब इल्म ने एक मतलब समझा है किसने नहीं समझा, वो इम्तिहान लेती है ताकि उस टीचर को मालूम हो जाए कि कौन सा तालिब इल्म कितना पानी में है, किसने इस दर्स को समझा है, किसने इस लेक्चर को नहीं समझा। लेकिन परवरदिगार जो इम्तिहान लेता है वो तो हर चीज़ का इल्म रखता है। मौलाए कायनात इमाम अली अलैहिस्सलाम का एक खुतबा नहजुल बलागा में, जिसमें इमाम फरमाते हैं परवरदिगार जानता है वो जो चींटी जो नर है और मादा है उसको भी जानता है, मादा ने जो अपने शिकम में हमल किया हुआ उसको भी जानता है, ये जो ये चींटी क्या खाएगी, किस जगह बैठेगी, वजह हमल किया होगा, उन सबको जानता है। ये जो आसमान से एक कतरा बारिश का गिरा है ये किस जगह जाएगा, इन सबको जानता है, वो हर चीज जानता है, वो आलिम कुल है, असल इल्म है वो, उसका वो उसका इल्म उसकी जात से जुदा नहीं है। ऐसा नहीं एक उसकी जात है और उसके बाद वो आलिम हुआ, जैसे हम हैं, हम बस पैदा हुए तो कुछ नहीं जानते थे, उसके बाद हमने जानना शुरू किया, लेकिन परवरदिगार की जात और इल्म एक ही है, वो वैसे ही जानता है। उसका इम्तिहान की मुख्तलिफ वजूहात होती है। इस जगह जो परवरदिगार ने इम्तिहान की वजह बताई, बिमा कानू यफसुकून, कि वो कौम बनी इसराइल फिस्क और फजूर कर रही थी, वो फिस्क और फजूर कर रही थी, करते करते इस हद पर आ गई कि अब परवरदिगार ने इसका इम्तिहान लिया कि ये तुम बार बार फिस्क और फजूर कर रहे हो और तकवा से दूर होते जा रहे हो, इस इम्तिहान के बाद तुम अजाब आ जाएगा तुम पर, या इम्तिहान में कामयाब हो जाओ, अपने आप को उस फिस्क और फजूर से निजात दो, या इम्तिहान में नाकाम हो जाओ तो तुम पर अजाब आ जाएगा। मुख्तलिफ, ये पूरा एक चैप्टर है, पूरा एक मौजू है कि परवरदिगार क्यों इम्तिहानात लेता है। एक वजह यह है कि इंसान जैसे शैतान है, इबलीस शुरू से इबलीस था, ऐसा नहीं था वो खुदा को सजदे कर रहा था, वो काना मिनल काफिरीन, लेकिन जाहिर में वो सजदे कर रहा था और इतने सजदे किए उसने कि मौला फरमाते हैं कतबदल्ला आलाफ़ मिन सना वलायुदरा मिन सिन दुनिया मिल आखिरा, 6,000 साल उसने इबादत की, सजदे की और कोई नहीं जानता 6,000 साल इस दुनिया के थे या उस दुनिया के थे, लेकिन उसके एक इस फिस्क को बाहर लाना था, अंदर से फासिक था वो, काफिर था, इस कुफर को बाहर लाना था, तो कहा अब आदम को सजदा कर, इससे उसका कुफर बाहर आता। ये लोग भी बनी इसराइल फासिक थे, इस इम्तिहान के जरिए से उनका फिस्क बाहर आ गया, और जब फिस्क बाहर आ गया तो अब परवरदिगार के अजाब के मुस्ताहक हो गए।
और तुम और खुदावंद मुताल व कदालिक नबलूहुम, इसी तरह हम आजमाते हैं, बिमा कानू यफ सुकून। वसल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिहि ताहिरीन।